बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। बारिशों की शिद्दत में अचानक मज़ीद इजाफ़ा। एक और मानसून बारिशों के नए सिस्टम की आमद। मज़ीद मूसलाधार बारिशें, गरज चमक, सैलाब, शदीद आंधी चलने का इम्कान कहाँ कहाँ पर, इसके मुतालिक बड़ी अपडेट लेकर हाज़िर हूँ। साथ में चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक और अपने शहरों का मौसम का हाल जानने के लिए कमेंट सेक्शन में नाम बताएं। बहुत शुक्रिया। नाजरीन, मौसम की ताज़ा तरीन सूरत हाल पर एक नज़र डालते हैं तो मानसून हवाएं आज रात से एक मरतबा फिर से मुल्क में दाखिल होंगे, जिसके बाद मुख्तलिफ बालाई इलाकों में गरज चमक के साथ तेज़ ठंडी हवाएं और मूसलाधार बारिशों का इम्कान है। इसी दौरान कश्मीर, गिलगित बल्तिस्तान, बालाई खैबर पख्तूनख्वा, बालाई शुमाली पंजाब में बारिशें हो सकती हैं। सिलसिला आज रात से लेकर आने वाले 48 घंटों तक मुतासिर करेगा। आज रात और आने वाले 24 से 36 घंटों के दौरान इस्लामाबाद, मरी, रावलपिंडी, खिताई पोटोहार, अटक, कल्लर, सीधा, पिंडी, गैप, झेलम, गुजरात, गुजरांवाला, सियालकोट, मुरीद के, नारोवाल, पेशावर, कोहाट, मर्दान, तुरखम, स्वाबी, मालाकंड, हरीपुर, गिलगित, अस्तोर, स्कर्दू, हज़ारा, हुंजा, नारायण, कागौन, चिल्लास, मुजफ्फराबाद, कोटली, रवलाकोट, बाग, कालाबाग में तेज़ ठंडी हवाओं, आंधी, गरज चमक के साथ कहीं पर तेज़ और बाज़ मकामात पर मूसलाधार बारिशों का इम्कान है। नोट फरमा ले, हवा का कम दबाव नया 15 अगस्त के दौरान मुल्क को मुतासिर करेगा, जिसके बाद एक मरतबा फिर से मुल्क के जनूबी इलाकों में अच्छी बारिशों के इम्कानात रोशन हो रहे हैं। ख़ास तौर पर कराची समेत सिंध, बलूचिस्तान, जनूबी पंजाब में जो अब खुश्क मौसम का राज है वो जल्द ख़त्म होने वाला है और बारिशें शुरू हो सकती हैं। मज़ीद अपने शहरों का मौसम का हाल जानने के लिए कमेंट सेक्शन में नाम बताएं। बहुत शुक्रिया।